हिंदुस्तान का संविधान जिसने इस देश के गरीब लोगों को भविष्य दिया, सपने देखने का हक दिया, ये संविधान खत्म हो गया, उस दिन ये हिंदुस्तान नहीं बचेगा। ये सोचते हैं कि संविधान के बिना धमकाकर, डराकर पुलिस, सीबीआई, ईडी, इनकम टैक्स डिपार्टमेंट के साथ देश चलाया जा सकता है। ये सोचते हैं मीडिया के बिना देश चलाया जा सकता है। आप मीडिया को खरीद सकते हो, मगर आप हिंदुस्तान की आवाज को नहीं दबा सकते हो। दुनिया में कोई ताकत नहीं है जो इस आवाज को दबा सकती है।